तो सुबह के टाइम में सभी बर्ड्स को उनकी फीड दे रहा था, तभी अचानक पेट हाउस से अपन कबूतर बाहर निकल जाता है और उड़ के इस रेलिंग पे बैठ जाता है। फिर वह वहाँ से उड़ के मेरे सामने वाली छत पे बैठ जाता है। अब लगता है यह कबूतर वापस नहीं आने वाला है। फिर मैं फटाफट से छत पे जाके सभी कबूतरों को खोल देता हूँ। और कल रात भर से ही बारिश हो रही थी और अभी भी बारिश वाला ही मौसम लग रहा था। फिर मैं फटाफट से सभी कबूतरों को दाना दे देता हूँ। तभी अचानक एक कौवा आके सभी कबूतरों को डरा देता है। फिर मेरे सभी कबूतर इधर उधर मिट्टी खाने लगते हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना इनके लिए मिट्टी बना दिया जाए। फिर कबूतरों के लिए पानी रख के मैं ये ईंट कूटने लग जाता हूँ। फिर इसमें न्यूरोबियन फोर्ट की 2 गोली मिलाकर इसे अच्छे से मिला देता हूँ और मेरे सभी कबूतर ये मिट्टी काफी मजे से खाने लगते हैं और देखते ही देखते सारी मिट्टी खत्म कर जाते हैं। तभी अचानक बारिश शुरू हो जाती है और मैं सभी कबूतरों को अंदर कर देता हूँ। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब कर देना।